दोस्तों, आज का वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जिनको बहुत ज़्यादा कफ हो चुका हो या बहुत ज़्यादा खांसी आती हो या हमेशा सर्दी रहती हो। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि वह इस नुस्खे के ऊपर और वजीफ़े के ऊपर अमल करें। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। आपको करना यह है कि आप छोटा सा अदरक लें, ताज़ा वाला अदरक, उसको अच्छे से चूल्हे पर भून लें। उसके बाद उसका छोटा छोटा पीस बनाकर उसको आधा गिलास पानी में अच्छे से बॉईल करें। आधा गिलास पानी का एक हिस्सा खुश्क हो जाएगा और एक हिस्सा बाकी रहेगा। उसको ठंडा करने के बाद उसमें 3 चम्मच शहद डालकर उसको एक चाय की तरह बना लें और उसके ऊपर या काबिज़ू 111 मरतबा पढ़कर दम कर दें। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। इस वजीफ़े के ऊपर अमल करें, अपने दोस्त अहबाब में ज़रूर शेयर करें।